हमारे डाइजेशन को प्रॉपर मील की ज़रूरत होती है और ये हमें बहुत देर से समझ में आता है। तो आज ऐसे 5 फ्रूट्स को जान लेते हैं जो हमें खाली पेट खानी चाहिए, बहुत बेनिफिशियल होते हैं। तो बनाना ईयर जहाँ पे पोटेशियम, विटामिन और मिनरल बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है हमारे डाइजेशन के लिए। एंड आई थिंक एप्पल इज द बेस्ट, जो कि एंटीऑक्सीडेंट विटामिन के साथ फुलफिल करता है हमारे स्टमक। हियर इज ऑरेंज, जो आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करने में बहुत मदद करता है विद विटामिन सी एंड फाइबर। हियर इज पपाया, जो ब्रेक डाउन करता है हमारे प्रोटीन्स को और सपोर्ट करता है फॉर अ हेल्दी डाइजेशन। द लास्ट इज वाटरमेलन, जो कि बहुत ज्यादा हाइड्रेटेड होता है अगर हम इसे खाली पेट लेते हैं। लेट मी नो कि आपका इनमें से कौन सा फेवरेट फ्रूट है जो आप लेते हैं, और सब्सक्राइब कर दें ऐसी ही जानकारी को पाने के लिए। बाय।